40-50 हज़ार वो इजी कमा सकता है। मंथली 1 लाख तक भी जाएगा वो। 500 मुर्गियाँ किसी ने रखी हैं, माँ उसने इन्वेस्टमेंट भी की, उस पर मेहनत की, तो वो पर मंथ अब कितनी अर्निंग कर सकेगा इससे? 3-4 हज़ार पर डे बचेगा उसे। हाँ जी, प्रॉफिट आएगी उसे। मंथली 40-50 हज़ार वो इजी कमा सकता है। मंथली 1 लाख तक भी जाएगा वो। मैंने छोटा चूज़ा इसमें डाला था, डेली की प्रोडक्शन आ रही है, वही मैं मार्केट में अंडा सेल कर रहा हूँ इसका भी मैं। जब चूज़ा आपने लिया था वो कितने दिन का था? 20 से 25 दिन का था चूज़ा। कितने चूज़ों से स्टार्ट किया था आप? मैंने 6300 से। आपको लगता नहीं आपने स्टार्ट बहुत हैवी किया? वो भी मेरे पास माशाल्लाह 4000 मुर्गी है अभी मेरे पास। 4000 मुकम्मल तो कभी भी नहीं है अंडा देगी। फिर तो मेरी प्रोडक्शन स्टार्ट है, 50% आ रही है, 70% तक जाएगी ये प्रोडक्शन। अच्छा, मुझे ये बताएं, अगर कोई नया बंदा इस काम को स्टार्ट करता है तो उसको आप क्या मशवरा देंगे? वो किस तरह इस काम को स्टार्ट करे कि वो नुकसानात से बच सके? मेरे भाई, नुकसान तो जो है ना वो अपनी लापरवाही की वजह से हो जाता है। अगर इनको खुराक नहीं मिलेगी, पानी टाइम पे नहीं दिया, अगर इनमें कोई वायरस वगैरह आ गया तो आपने मेडिसिन नहीं चलाई तो फिर तो नुकसान होगा। तो बाकी तो अल्लाह का काम है, ये वाला जानदार चीज़ है, इसमें कुछ नहीं कह सकते कि अगर अल्लाह की तरफ से आ जाए तो फिर तो नहीं, बंदा कुछ भी नहीं कर सकता उस पर। तो वैसे तो ये काम अच्छा है। अच्छा, इसे कम से कम कितनी मुर्गियों से स्टार्ट किया जा सकता है? ये तो आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना अफोर्ड कर सकते हैं इसका। तो आप 500 से भी कर सकते हैं। अगर आपका मार्केट रेट जो है अंडे का अच्छा हो तो प्रॉफिट डबल भी हो सकती है उससे। अगर रेट डाउन है तो प्रॉफिट डाउन होगी, कम होगी। फिर ये तो मार्केट पे डिपेंड करेगा ना कि अभी क्या सीज़न क्या है, मार्केट का क्या अभी चल रहा है, उसी हिसाब से चलेगा ना। अगर आपने इतना इन्वेस्ट की है तो आपको प्रॉफिट भी मिलनी चाहिए, क्योंकि अगर प्रॉफिट नहीं मिलेगी तो नेक्स्ट टाइम आप काम ही नहीं करेंगे ये वाला। और गर्मियों और सर्दियों में इस बिज़नेस पे कुछ असर पड़ता है कि नहीं? गर्मी में इसका रेट थोड़ा सा डाउन हो जाएगा, सर्दी में इसका सीज़न होता है, रेट अच्छा मिल जाता है इसमें। अंडे का रेट चल जाता है, अच्छा होता है सर्दी में। तो देसी अंडा तो वैसे भी लोग जो है ना वो डरते हैं कि ये देसी अंडा गर्म बहुत ज़्यादा, लेकिन दूसरे से बहुत अच्छा है ये वाला। ये अच्छी चीज़ है खाने के लिए, बच्चों को दें, सर्दी में खुद खाएं। तो इसके और दूसरे अंडे के टेस्ट में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क आएगा आपके लिए। अच्छा, एक देसी अंडे की वैसे आम रूटीन में क्या प्राइस चल रही है मार्केट में, और आप कितने का दे रहे हैं? मार्केट में तो अभी चल रहा है 280 रुपये पर दर्जन चल रहा है इसका। तो लेकिन मुझसे जो है ना ये तकरीबन कह लें 20 रुपीज़ में पर पीस जा रहा है ये। एक नया बंदा जो इसको स्टार्ट अगर करता है तो वो किन चीज़, कम से कम कितनी इन्वेस्टमेंट उससे चाहिए होगी? नहीं, ये तो डिपेंड करेगा ना उस पर कितनी उसने मुर्गी डालनी है, उस पर ये होगा इन्वेस्टमेंट उसकी कितनी हो जाती है। अगर वो छोटे से स्टार्ट कर लेगा तो फिर तो उसकी इन्वेस्टमेंट कम होगी, लेकिन उसके पास बैकअप होना चाहिए कि मैं अगर मुझे नहीं भी आ रहे, इसमें से अंडा नहीं सेल हो रहा, तो फिर भी मैंने फीड वगैरह तो लेके ही आनी है। मुर्गी ने तो नहीं बोलना कि मुझे यार आज इसके पास नहीं है पैसे तो मैंने फीड नहीं खानी। उसने तो अपना खुराक तो अपनी लेनी है उसने। अच्छा, इसको, इस फार्म को चलाने के लिए किसी ट्रेनिंग की या किसी तजर्बे की ज़रूरत है, या आप इन्वेस्ट करके ये चला सकते हैं? तजर्बा होना ज़रूरी है इसमें। अगर आपने 500 मुर्गी डालनी है तो आपके पास कम से कम जो है ना इसकी इन्वेस्टमेंट जो है ना 4-5 लाख के करीब होनी चाहिए आपके पास। आगे जिस तरह चलेंगे आपको पता चल जाएगा कि मेरे ये इन्वेस्टमेंट हो रही है। अच्छा, 500 मुर्गियों से अगर कोई स्टार्ट करता है तो वो एक दिन की कितनी खुराक खाएंगी? ये इसकी चलेगी डे बाय डे बढ़ानी पड़ती है इसकी फीड। अगर स्टार्ट से चूज़ा छोटा है तो फिर उसने कम फीड लेनी है, वो आधे बैग पे भी चल जाएगा। अगर जब बड़ी होती जाएंगी तो इसको ज़ाहिर है खुराक भी ज़्यादा चाहिए, फुल तैयार हो जाएगी तो इसका एक बैग लग जाया करेगा, इस पर आराम से लगेगा एक बैग। 500 मुर्गी एक बैग खा जाती है? ये सारी देसी की किस्म की खुराक होती है इसकी। तो इसमें मेडिसिन वगैरह डॉक्टर हैं वो चेक करके, लैब पे चेक करके तो फिर भेजते हैं हमें। ऐसे नहीं कि मैंने फीड ली है और डाल दिया है खुराक आगे, तो उससे अगर मैं नॉर्मल को लो क्वालिटी की डाल दूंगा तो मुर्गी मेरी प्रोडक्शन नहीं देगी और प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा आ जाएगी उसमें। यानी कि खुराक में भी क्वालिटीज़ होती हैं? हाँ जी, बहुत ज़्यादा क्वालिटीज़ हैं इसमें। जैसे आप खाने में कर लेते हैं, खुदा आपने खाना हो तो आप देखते हैं कि यार मैं इस जगह से खाऊं कि ना खाऊं। आप भी मेयार अपना पहले चेक कर लेते हैं कि इस होटल का मेयार अच्छा है, ये चीज़ जो मैं खाने लगा हूँ ये ठीक है। इसी तरह इनका भी है कि इनको जो मेयारी चीज़ देनी चाहिए। इसके अलावा इनको मेडिसिन वगैरह, विटामिन वगैरह देने पड़ते हैं ताकि मुर्गी चूँकि जो है ना इम्यूनिटी कायम रहे इनकी, तो एनर्जी होगी तो फिर आगे चलेगी। अगर वो कमज़ोर होगी तो फिर क्या मिलेगा इसमें। इन चीज़ों का ख्याल करना पड़ता है कि मुर्गी आपकी कमज़ोर तो नहीं है कोई।
अगर कमज़ोर है तो उसको क्या चाहिए, विटामिन वगैरह देने पड़ते हैं, उन चीज़ों का ख्याल करना पड़ता है। और एक बैग कितने केजी का होता है? 50 kg का है। इसकी खुराक की कॉस्ट क्या है? ये एक बैग कितने का पड़ता है आपको? एक बैग तो मुझे पड़ जाता 3,500 में। और इनकी वैक्सीनेशन कैसे करते हैं और कितने टाइम बाद की जाती है इनकी वैक्सीनेशन? इनको तकरीबन 1 माह के बाद जो है ना वैक्सीनेशन होती है। वैसे अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेडिसिन में डॉक्टर उनके आ जाते हैं, अपने डॉक्टर चेक करते हैं, जो भी मेडिसिन बताएं वो मेडिसिन इनको देनी पड़ती है। इनके लिए कोई ख़ास टेम्परेचर होता है या नॉर्मल होता है या वही चलता है? नहीं, सर्दी में इनका टेम्परेचर जो है ना, हमने आगे पर्दे वगैरह लगाए हुए हैं कि हवा ना इनको लगे, और इनका टेम्परेचर जो है ना अंदर से मेंटेन करना होता है। अगर टेम्परेचर डाउन हो जाएगा फिर भी मुर्गी को प्रॉब्लम होगी, अगर अप हो जाएगा फिर भी होगी, लेकिन मिनिमम इसका जो है ना 20+ होना चाहिए सर्दी में। तो गर्मी जो है ना, गर्मी में इसका टेम्परेचर जो है ना हम पंखे वगैरह लगा के एग्जॉस्ट लगा देते हैं ताकि इनका टेम्परेचर डाउन हो। गर्मी में तो गर्मी ज़्यादा होती है, टेम्परेचर वैसे ही बाहर का टेम्परेचर जो है ना 40+ चल रहा होता है, तो अंदर इनका टेम्परेचर यही होना चाहिए 27-30 के करीब होना चाहिए। इससे आपको होगा तो मुर्गी को भी प्रॉब्लम होगी फिर। अच्छा, अगर कोई मुर्गी बीमार हो जाती है या कोई बीमारी लग जाती है तो उनको फिर उसका क्या करते हैं? उस हिसाब से जो मेडिसिन होगी फिर मेडिसिन चलानी पड़ेगी। उसको अलग कर देते हैं या उसकी वो वैक्सीनेशन कैसे करते हैं कि वो बीमारी बाकी मुर्गियों में ना फैले? नहीं, वो हमने इक्वली सभी जो है ना पानी जो है ना इनका उनमें ही मेडिसिन डाल देनी होती है कि मेडिसिन ये यूज़ कर ले। पानी जब पी लेंगी तो मेडिसिन चली जाएगी। और खुराक डालने की टाइमिंग क्या है? कितने दिन में कितनी दफ़ा खुराक डाली जाती है? दिन में 2 दफ़ा डाली जाएगी, सुबह और शाम। और अगर 500 मुर्गी रखनी है तो उसके लिए एरिया कितना एवरेज एरिया दरकार होगा? पर स्क्वायर फीट एक मुर्गी को चाहिए होता है। हाँ जी, तो उस हिसाब से 500 स्क्वायर फीट इससे चाहिए। जैसा कि हमने देखा कि आपका बहुत बड़ा फार्म है, तो इसकी सफाई का क्या निज़ाम है आपके पास? सफाई का निज़ाम ये है कि चावल के ऊपर से जो उतरता छिलका उतरता ना, इसे तो बोलते हैं, वो ला के नीचे डालनी होती है। मैंने 1 माह में 2 दफ़ा ये डालनी होती है नीचे, ताकि मुर्गी को नीचे से जो नमी वगैरह ना आए, पानी ना अंदर गिरा हो कहीं भी। ये चीज़ें मैंने देखनी होती हैं ताकि अंदर से ड्राई रहना चाहिए। नमी होगी तो फिर मुर्गी बीमार भी होगी उससे। तो ये मैंने 1 माह में 2 दफ़ा डालना होता है अंदर। तो ये जो मुर्गी आपने रखी हुई है ये कितने टाइम तक अंडे देती रहेंगी? ये मुर्गी 2 सीज़न निकाल जाती है कि अंडा 2 सीज़न देगी। और अगर कोई बंदा जब इसे स्टार्ट करता है तो उससे कितने टाइम बाद का प्रॉफिट आना शुरू होता है? ये मिनिमम 6 माह तो आपने अपनी जेब में से डालना है इसको। 6 माह के बाद आना शुरू होगा इसमें से, रेगुलर आता ही रहेगा? आएगा, रेगुलर ही आएगा उसमें। 6 माह पहले अपनी जेब में से डालेगा, इन्वेस्टमेंट करेगा। 6 माह के बाद इसमें जिससे जो ना आना शुरू हो जाएगा, फिर प्रॉफिट आपको आएगा। 500 मुर्गी वो रखते हैं तो 6 महीने में उसकी कितनी इन्वेस्टमेंट हो जाएगी? 4,000 आप लगा लें एक दिन का, उसका 5 लाख 5-6 लाख के करीब उसकी इन्वेस्टमेंट आ जाए, 6 माह की आ जाएगी उसकी। आप क्या रिकमेंड करेंगे लोगों को कि ये बिज़नेस करना चाहिए कि नहीं? अगर तो कोई करना चाहे तो ये बेटर है, बिज़नेस अच्छा है, करना चाहिए। मैं तो बोलूँगा करना चाहिए ये वाला। फिर भी आप देख लें कि ये सब्र वाला काम है। 6 माह तक तो पहले अपनी जेब में से डालना है। अगर वो आप डाल सकते हैं तो फिर ही करेंगे इसको। ये नहीं है कि आज डाला तो 10 दिन के बाद आपको प्रॉफिट आना शुरू हो जाएगा, ये नहीं होगा। 6 माह आपने बस हो जाना है। तो नाज़रीन, आज हमने आपके साथ शेयर की देसी मुर्गियों के फार्म की एक इंटरेस्टिंग वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आपका पाकिस्तान टीवी को सब्सक्राइब कर लें। इसी के साथ अपने मेज़बान राहिल को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।